ناد علیاً مظہر العجائب تجد ہو آن اللطاف النوائب کل ہم من وغم من سیل جلی بعلیاً بعلیاً بعلی الہی اہتمام و انصرام قبول فرما بانیان و معاونین مجلس دی توفیقات خیر خدایا اضافہ فرما عظیم اور مقدس ذکر دا ثواب حق سیدہ بانیان دے جملہ مرحومین تک پہنچا الہی حاضرین و سامعین مجلس دی ادعیہ شرعی قبول فرما جتنے مومن بیمار نے بیمار کربلا دا صدقہ شفا عطا فرما جتنے بے اولاد نے بالخصوص حاجی محبوب حسین مظاہر حسین یونس علی مختار حسین نجف علی مالک انہاں نوں وارث اعزاز کامل الخلقت اولاد عطا فرما میرا اللہ ساڈے وطن دی حفاظت فرما سنی شیعہ نوں اتفاق عطا فرما دشمنان سادات دشمنان آئمہ نوں نیست و نابود فرما وارث کائنات وارث خون حسین بقیت اللہ العظم امام قائم دا جلدی ضرور فرما قبولیت واسطے ایک صلوات مل گئی اجازت جی میرا مالک مومن مریض ہے صحت کلی عطا فرما اپنی اپنی دعاؤں دی استجابت اس مومن مخصوص دی صحت واسطے صلوات مل گئی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الجن والانس الا ليعبدون صلوات احباب اہل بیت حاضرین مجلس شرفا علاقہ میرے بزرگان سادات عظام بہت قابل احترام میرے سنی شیعہ صاحبان اللہ نے اس کائنات کوئی بھی چیز ابس اور بیکار پیدا نہیں فرمائی میرے اللہ نے جس نے بھی خلق فرمایا ہے کسی مقصد دے تحت خلق کی یہ سیاروں پہ سی آباد آئیں زمین اتے چار قسم دی مخلوق جمادات نباتات حیوانات انسان اس زمینی مخلوق چوں اسی اشرف المخلوقات صدوا سکنے ہیں لیکن کائنات عالمین دی مخلوق چوں انسان اشرف میں اگر جناب دے ذہان بیدار نے تو میں ادلہ نال ثابت کر سکنا کہ ساڈے تو ہستیاں بہت بلند نے جنہاں دے صدقے چلا زمینہ بھی خلق فرمائے نے آسمان بھی ہاں اس زمین دی مخلوق چوں مخلوق چوں اسی اشرف صدوا سکیں شرف انسانیت کیا ہے انسان دی بڑائی کیا ہے انسان دا شرف ہے کہ پہچانے کہ اللہ نے من آسن تقویم شکل انسانی خلق کیوں کی انسان دا شرف ہے کہ اپنا مقصد خلقت پہچانے اللہ نے اس ان پیدا کیوں کی تو انسان دا مقصد خلقت صرف اور صرف اللہ دی عبادت ما خلق کل جنہ والانسا الا لیعبدون وعدہ لا شریک فرما رہے نے میرا بندہ میں تن پیدا ہی صرف اپنی عبادت واسطے ساڈا مقصد خلقت صرف عبادت اور پھر عبادت دا مفہوم وسیع ہے بہت قابل عزت ہستی ہر حوالے نال قبلا آغا سب تشریف فرما لے میں انہوں دی موجودگی انہوں دی تائید حاصل کر کے ملاقات بندے سمجھتے ہیں صرف نماز عبادت ہے
मेरे मकसद के नमाजी तोहीन इंसल्ट नहीं, वाजबात दीन चुने मकाम अपना, लेकिन इंसान इस गलत फहमी तो बाहर आवे कि सिर्फ नमाज इबादत है। नहीं भाई, सिर्फ नमाज इबादत नहीं, सिर्फ रोज़ा इबादत नहीं, क़याम क़ऊद रुकू सजूद का ना इबादत नहीं। मैं चेहरे वेखा कौन कितने पहुंचेगा, इसे लाके आले नमाज रोज़ा हज व ज़कात सिर्फ इबादत नहीं बल्कि मुहम्मद वाले मुहम्मद दे आखे लगन का नाम इबादत। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। इताते मुहम्मद वाले मुहम्मद अल्लाह इबादत, यानी अगर मुहम्मद वाले मुहम्मद आखन नमाज पढ़ो तो फिर पढ़ना इबादत है, अगर अखन छोड़ दो तो फिर छोड़ना इबादत है भाई। बहुत शुक्रिया, अल्लाहुम्मा। मैं एक छोटी सी दलील जनाब देना, मस्जिद नबी आई, सहाबी रसूल आई, नमाज तकबीरतुल इहराम आप चुके, नमाज नहीं चुके। आमिना दलाल फरमाए, उबई इब्न काब सलाम, उबई वो नमाज इच तोड़ नहीं सकता, उस किरत दी आवाज़ बुलंद की थी, वलज़्ज़ालीन समझ जान मैं फारग नहीं, मैं नमाज च इबादत खुदा च। दूसरी दफा फिर आमिना दलाल फरमाए, भाई मैं मोहम्मद बुला रहा हूँ, मेहरबानी। उस फिर होर ट्यून ऊंची की थी। तीसरी दफा हुज्जत खुदा आमिना दलाल इरादा फरमा रहे मैं तमाम हुज्जत करा, वही आ गई आवाज कुदरत, नहीं मेरा महबूब हूं ना बोलाई, अगर कोई तेरे कोल बैठे इस नमाजी चाके मेरी मस्जिद च बार सट, मैं लानत कर लो उस नमाजी ते, तू बुलांदा रहे अगला टेला अल्लाह को अल्लाह को। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तो सिर्फ नमाज इबादत नहीं भाई, मोहम्मद वाले मोहम्मद की इतात का नाम इबादत, आखन पढ़ो तो फिर नमाज इबादत, आखन छोड़ो फिर छोड़ना इबादत भाई। फिर सलाम फेर के नमाज तमाम करके आया है, पैगंबर मुंह दूजे पास कर लो, खिदा का भी वमी या रसूल अल्लाह मेरे माँ बाप कुर्बान नाराज हो, तुसी बुलाए मैं आगे फरमे, मैं हूं नहीं बुलाया, मैं पहले बुलाया। उस अगे जी उस वेले मैं इबादत खुदा च नमाज पढ़ रही, फिर मैं नमाज कितों ले आ जी, तुसी आख्या, फिर मैं ही आख्या छोड़ दे, इहदा मतलब है मैं मुहम्मद दे आखे लगन दा नाम नमाज। साडा मकसद खिलकत इबादत, जिन्हों इनस नूं अल्लाह अपनी इबादत वास्ते पैदा कर। मेरा सवाल है बेदार अजहान को, अल्लाह ने मुहम्मद वाले मुहम्मद नूं क्यों खलक फरमाया? साडा मकसद खिलकत इबादत, मा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, संत इबादत वास्ते पैदा की, अल्लाह ने मुहम्मद वाले मुहम्मद ने की पैदा की। अगर कोई बंदा आखे इबादत वास्ते तो मैं नहीं मनना, उसकी वजह असी पढ़ते पढ़ते मर भी जाइए अल्लाह कभी नहीं आख्या बस कर, क्यों साड़ी ड्यूटी है ना, असी सफा मरवा च भजदे भजदे मर गए, पैर थले आ गए, एक दिन भी अल्लाह ने कहा शाबाश बहुत अच्छे, फरमाया मरदे हो मरो तुहाडा काम है पढ़ो नमाज। इन्हां दा मकसद खिलकत नमाज नहीं भाई। पैगंबर मुसल्ला विच आया, रात वधी आई है, नबी दी इबादत वधी आई, रात अद्धे करीब आई है, अरे शुदा दे जलजला है, फरमाया जिबरील सिदरा छोड़ मेरे महबूब नूं आ बस जा, फिर मैं बस कर थोड़ी कर, मैं लायक इबादत आ मोहताज इबादत नहीं। इहदा मतलब साडा मकसद खिलकत इबादत है, मुहम्मद वाले मुहम्मद मकसद खिलकत इबादत नहीं। शायद मेरे पहुंचाने फर्क है, मैं मुतमिन नहीं कर सकता। मैं एक होर जाविए नाल दलील देना, वजू बजाते खुद वाजिब नहीं, वाजिब अमल वास्ते वजू वाजिब, नमाज पढ़नी वजू वाजिब, असी वजू क्यों करवे,
तहारत वास्ते, पाकिजगी वास्ते। मेरा सवाल है इस इलाके के शरफा सादात मोमिन के मोहम्मद वाले मोहम्मद वजू क्यों किया? अन को मुर्रिज सा जो तहेरकुम ततहीरा ले इन्हों ते तहारतां दी जरूरत ही नहीं, फिर इन्हें वजू क्यों किया? मनना पाएगा इन्हें वजू किया सन वजू सिखाने वास्ते, इन्हें सज ऐसे वास्ते फरमाया हमने सजदा किया मलाइका ने हमें देकर सजदा किया, हमने तस्बीह पढ़ी मलाइका ने हमसे सीख के तस्बीह पढ़ी, इन्हें वजू किए ने साडे वजू ठीक कराने वास्ते, अपनी तहारत वास्ते नहीं। मैं नहीं मुतमिन नहीं हो रहा, शायद मेरे पहुंचा नहीं। मस्जिद नबी आई एक बाबे वजू गलत पीता है, हसनैन करीमैन इमामैन सिबतैन मरज अल बहरैन दे मोती आले मोहम्मद, एक अपना तरीकेकार है दुनिया नूं टीच करन दा समझाण दा। हसन हुसैन अल वेखे शब्बीर भाई अल वेखे, बाबे दा वजू गलत है लेकिन आले मोहम्मद एक तरीका ही समझाण। सफेद रीश है बुजुर्ग ने, मेरे बादशाह हसन चले गए, बाबा जी जी शाह जी उसकी जी मैं वड्डा मेरा नाम हसन है, मेरे तो छोटे ने हुसैन ने, मैं आधा वजू मेरा ठीक है वो आदन मेरा ठीक है। बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। बाबा जी साढ़े वजू चेक करो, इतों ही तो उम्मत में शक पे साढ़े जे बाबे जज बन के बैठ गए, हाँ शाह जी वजू करो उतार देने मिंबर तो अगर मैं तारी हकैक नहीं पढ़ रहा। महाराज अल बहरैन दे वड्डे मोती वजू किया, बुजुर्ग वेख रहे ने। उसके बाद मेरे बादशाह हुसैन वजू शुरू किया, मैं कुरान सर तेरा के साबित कर देना जितने वक्फे नाल वजू हसन किते उतने ही वक्फे नाल हुसैन वजू किया, जिस तरतीब नाल हसन वजू किते उस तरतीब नाल हुसैन, इसे दा नाते मासूम है, एक सेकंड का भी फर्क नहीं पाया। मेरे हुसैन बादशाह वजू मुकम्मल किया, हसन फरमाने लो बाबा जी हुण दसो वजू किदा ठीक है। मैं जिक्र की कसम है बाबे की गर्दन झुक गई, शर्मिंदगी तो निगाह थले हो गई, हो सके जी मैंने पता लग गया तुहाडे ठीक ने मेरे ही गलत है। ये अपनी तहारत वास्ते वजू ना कर दे, जिन्हें तहारत की गारंटी खुदा दे रहे उन्होंने वजू की जरूरत लाई, इस सन वजू के तरीके सिखाने वास्ते। मुहम्मद आले मुहम्मद का मकसद खिलकत इबादत नहीं, आले मुहम्मद को फिर क्यों पैदा किया गया? अल्लाह कोई चीज़ पैदा करता बेकार नहीं पैदा करता। हदीस कुदसी फरमाते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुंतु कंज़न मख्फियन, मैं छुपा हुआ खजाना था, फअहबब तो अन उरफ, मेरा दिल ले मेरी पहचान हो, मैं लोग जान मेरी मार्फत हो, फखलकतुल खलका, मैं अपनी मार्फत वास्ते एक मखलूक पैदा की थी, उस मखलूक के अव्वल का नाम है मुहम्मद व आले मुहम्मद। आले मुहम्मद का मकसद खिलकत उसकी मार्फत है, ये आए ही खुदा मनवाए, इन्ना अपनी नफी करके खुदा मनवाए। और सब तो मुश्किल काम है कि इंसान नू बगैर विखाए चीज मनवा लेने, ये औखा काम मुहम्मद वाले मुहम्मद कीते, इन्ना दुनिया नू अल्लाह विखाया नहीं मनवाया। फिर मैं जुमला खां खुदा करे कोई मेरा संगती मेरे ना रले, खबरदार मुल्ला जेड़ा तू मेरे मुल्क दी वाल चाके की है कंधा स्याह कर दीतियां ने, मेरे लिए अल्लाह ही काफी है, बस अल्लाह ही काफी है, इया का नाबुदो व इया का नस्ताईन। खबरदार मुल्ला ये जेड़ा तेरा अंदर अकीदे तौहीद मजबूत है ये तेरा कमाल नहीं, ये उन्हां दा कमाल है जिन्ना अल्लाह विखाया नहीं मनवा लिया तेरे को, ये कमाल मुहम्मद वाले। इन्ना खुदा विखाया नहीं मनवा, ये आए ही खुदा मनवा। मेरे मुर्शद अली जंगी खैबर किले खैबर का दरवाजा एक उंगली नालों फाड़िया,
ਜਿਵੇਂ ਮਾਮੂਲੀ ਕੰਮ ਹੈ। ਕੋਈ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅਲੀ ਦੇ ਬਾਡੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਮਾਮੂਲ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਇਹ ਨੇ ਅੰਗੁਸ਼ ਦੇ ਸਬਾਬਾਂ ਨਾਲ ਉਹ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਉੜਾਇਆ। ਖੈਬਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਮਕਸੂਦ ਨਹੀਂ, ਯਹੂਦੀ ਵੇਖ ਰਹੇ ਨੇ, ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਏ। 40 ਬੰਦਾ ਇਸ ਤਾਕ ਨੂੰ ਹਿਲਾਉਂਦਾ, ਖੋਲਦਾ, ਬੰਦ ਕਰਦਾ, ਇਹ ਕੌਣ? ਇਸ ਇੱਕ ਉਂਗਲੀ ਨਾਲ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਪੱਟਿਆ। 40 ਯਹੂਦੀ, ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਇਹ ਵਿੱਚੋਂ ਅੱਲਾ। ਬਈ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕਰ, ਮੈਂ ਯਹੂਦੀਆਂ ਦੀ ਬਾਤ ਤੌਰ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਵੀਡੀਓ ਕਲਿੱਪ ਲਾ ਕੇ ਚਾੜ ਦਿਓ ਜੀ, ਲਓ ਜੀ ਬਾਬੇ ਜੀ ਪੜ੍ਹ ਗਏ ਨੇ। ਯਹੂਦੀਆਂ ਆਖਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਜੀ ਇਹ ਭੁਲੇਖੇ ਪਾਏ ਨੇ, ਇਹ ਵਿੱਚੋਂ ਅੱਲਾ, ਇਹ ਕੰਮ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਬਸ਼ਰ ਦੀ ਤਾਕਤ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਉਂਗਲੀ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅਲੀ ਮਾਮੂਲ ਰੂਟੀਨ ਨਹੀਂ ਚਾਹ ਕੇ ਖੈਮੇ 'ਚ ਬੈਠ ਗਏ। ਇਧਰੋਂ 40 ਯਹੂਦੀ ਤੁਰ ਪਏ, ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਚੱਲ ਕੇ ਦੱਸਈ ਦਾ ਕਰੀਏ ਇਹ ਅੱਲਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜਾਫਰੇ 'ਚ ਇਮਾਮ ਦੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ? ਇਮਾਮ ਉਸ ਨੂੰ ਆਦੇ ਜਿਹੜਾ ਹੋਣ ਨੂੰ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜਾਣੇ। ਇਧਰੋਂ 40 ਯਹੂਦੀ ਤੁਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅਲੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨੀਤਾਂ ਦਾ ਮੁਤਾਲਿਆ ਕਰ ਰਹੇ, ਖੈਮੇ ਚਲੀ ਬੈਠੇ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਕੰਬਰ ਜੀ ਮਾਲਾ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਖਾਣਾ ਲਿਆ। ਉਸ ਆ ਕੇ ਖਾਣਾ ਰੱਖਿਆ ਕੱਪੜੇ 'ਚ ਜੋ ਦੀ ਰੋਟੀ, ਅਲੀ ਇੰਜ ਖੋਲ ਦੇਣ ਪਏ ਤੋ ਬੰਦੇ ਆ ਗਏ, ਇਜਾਜ਼ਤ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਓ ਬਈ ਆਓ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ? ਖਾਣਾ ਖਾ ਲਾਂ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ? ਉਹਨਾਂ ਫਿਰ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਖਾਣਾ ਖਾਓ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਦਾਦ ਉਸ ਨੂੰ ਦੇਵਾਂਗਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਫ਼ਰ ਕਰੇਗਾ। ਇਹ ਆਏ ਨੇ ਅਲੀ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਮੰਨਣ। ਅਲੀ ਯੁਦੁੱਲਾ ਹੀ ਹੱਥ ਨਾਲ 3-4 ਦਿਨ ਦੀ ਪੁਰਾਣੀ ਖੁਸ਼ਕ ਰੋਟੀ ਦਾ ਟੁਕੜਾ ਜੋ ਉਹਦੀ ਦਾ ਚਾਹਿਆ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤਰੋੜਿਆ ਨਹੀਂ ਟੁੱਟਿਆ, ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਬਾਈ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਤੀਸਰੀ ਵਾਰੀ ਇਹਸਾਨ ਇਹਸਾਨ। ਉਹ ਵੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹ ਉਹ ਹੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਉਂਗਲੀ ਨਾਲ ਖੈਬਰ ਉਖਾੜਨ ਵਾਲਾ, ਇਹਨੂੰ ਕੁਲ ਤੀ ਜੋ ਦੀ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਟੁੱਟ ਰਹੀ। ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਕੰਬਰੇ ਕਦਨ ਦੀ ਹੋ ਸਕੇ ਜੀ 5-6 ਦਿਨ ਪੁਰਾਣੀ, ਤੁਸੀਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਿਹੜਾ ਰੋਜ਼ ਖਾਂਦੇ? ਤੁਸੀਂ ਆਦਿਓ ਮੈਨੂੰ ਖੁਸ਼ਕ ਜੋ ਦੀ ਰੋਟੀ ਪਸੰਦ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਦਿਨ ਸਖ਼ਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਣੀ ਲਿਆ, ਮੈਂ ਇਸਨੂੰ ਭਗੋ ਕੇ ਨਰਮ ਕਰਾਂ। ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖ ਰਹੇ ਜਿਹੜੇ ਖੁਦਾ ਮੰਨਣ ਆਏ, ਅਲੀ ਇਸ ਨੂੰ ਨਰਮ ਕੀਤਾ ਫਿਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਟੁੱਟ ਰਹੇ। ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਕੋਣੀਆਂ ਮਾਰੇ, ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਉੱਠੋ, ਇਹ ਅੱਲਾ ਛੱਲਾ ਕੋਣੀ, ਟੁੱਟਦੀ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਪਈ, ਉਹ ਨਜੂਮੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਕੁਛ ਸਿਤਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਉਹਦੀ ਸ਼ਵਾਬ ਪਈ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਕੰਮ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਜੋ ਦੀ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਪਈ ਟੁੱਟਦੀ। ਕੌਣ ਕਿਤਨੀ ਦੁਆ ਦਾਤ ਦੇਗਾ, ਕਤਲ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਖਿਤਾਬਤ ਦਾ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਕੇ ਬੋਲੇਗਾ। ਇਹ 40 ਯਹੂਦੀ 2-2, 4-4 ਕਰਕੇ ਉੱਠਣ ਲੱਗ ਪਏ ਨੇ ਅਲੀ। ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਪੁੱਛਣੀ ਹੈ? ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਜੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੋੜ, ਅਸੀਂ ਵੇਖ ਲਿਆ। ਇਹ ਖੈਮੇ ਅਲੀ 'ਚੋਂ ਇੰਨ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅਲੀ, ਪਿਆਲਾ ਪਾਣੀ ਦਾ, ਜੋ ਦੀ ਰੋਟੀ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ, ਪੇਸ਼ਾਨੀਏ ਇਮਾਮਤ ਸਜਦੇ ਤੌਹੀਦ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਕੇ, ਮੌਲੇ ਮੁਤਕੀਆਂ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ ਐ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਗਵਾਹ ਰਾਣਾ, ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਆਪ ਘਟਾ ਘਟਾ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਮਨਵਾ ਰਿਹਾ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਾਤ ਦੀ ਨਫੀ ਕਰਕੇ ਤੈਨੂੰ ਮੰਨਵਾ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਯਦੁੱਲਾ ਹੀ ਹੱਥ ਕਿੱਥੇ ਤੇ ਜੋ ਉਹਦੀ ਰੋਟੀ ਕਿੱਥੇ? ਮਾਲਿਕਾ ਮੈਂ ਆਇਆ ਹੀ ਤੈਨੂੰ ਮੰਨਵਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਹੀ ਖੁਦਾ ਮੰਨਵਾਉਣਾ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਖੁਦਾ ਮੰਨਵਾਉਣ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਹਿੱਕ ਏ ਜਿਸ ਦਾ ਨਾਮ ਅਲੀ ਏ, ਲਕਬ ਰਜ਼ਾ ਏ, ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਭੇਜੋ ਵਾਲੀ ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਤੌਹੀਦ ਬਣ ਕੇ ਆਏ ਨੇ, ਤੌਹੀਦ ਨੂੰ ਮਨਵਾਉਣ ਆਏ। ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਮਨਸੂਬੇ ਮੇਰੇ 8ਵੇਂ ਇਮਾਮ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਮ ਕਾਨੂੰਨ ਸ਼ਹਾਦਤ ਆਖਰੀ ਜ਼ਾਕਰ ਪੜੇਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਤੈਯਮ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਮੇਰੀ ਵਾਰ ਵਾਰ ਘੜੀ 'ਤੇ ਨਿਗਾਹ, ਮੈਂ ਕੇਵਲਾ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਦਰਮਿਆਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਰ ਹਾਇਲ ਵੀ ਨਾ ਹੋਵਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਜੁਮਲਾ ਮੈਂ ਲਾਜ਼ਮੀ ਪੜ੍ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਬਹੁਤ ਛੋਟਾ ਇੱਕ ਮੁਸਾਇਬ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ। ਜਿਹੜੇ ਆਏ ਖੁਦਾ ਮਨਵਾਉਣ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਖੁਰਸਾਂ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦੇ ਦੌਰ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦਾਰੀ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਖੁਦਾ ਹੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਨੌਜ਼ ਬਿੱਲਾ। ਆਪੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮਾਰ ਦੇ ਵਜੂਦ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਆਪੇ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣ, ਜਿਵੇਂ ਨਿਜ਼ਾਮ ਸ਼ਮਸੀ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਮਦਾਰ 'ਚ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਇੰਨੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਆਖਰਤ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਜੰਨਤ ਜਹੰਨਮ ਨਹੀਂ,
बस यही चार दिन की जिंदगी जी गुजार लो। इस दवा कर दिता उस दौर के उलमा उस नाल बहस की थी, मुतमईन ना कर सके। उन्हें एक बंदा मिलया, मेरा ख्याल है कायम वाले का होना, सियाना ही उस आख्या इन मौलवियों का बस नहीं, अगर खुदा दे वजूद ते दलैल चाहना है उन्होंने मिल जड़े आए खुदा मनवा कि उस आख्या मदीने जा औलाद रसूल आल नबी औलाद अली खानदान इस मुतहारत का कोई फर्द हो छोटा हो वड्डा होनू जाके मिलना, वो आए ही खुदा मनवा। उस आख्या उन्होंने कोई निशानी उन्हें खुद की पहली निशानी है चौबीस घंटे चो किसी वक्त सवाली तो दरवाज़ा बंद नहीं कर दे। इधरों किताबा लैके तुर पाया मदीने, उस दौर की बात है जिस दौर मेरी माँ मदीने तो निशापुर मामून रशीद मलाउन की दावत तैयार है पूरे फौजी प्रोटोकॉल नाल फरजंदे जहरा मदीने निशापुर आ रहे रस्ते च जंगल उस जंगल रात मेरी माम नू भी आ गई इस दारिये नू भी आ गई। रात के सनाटे च आवाज़ दूर जाता इस दारिये खेमे च बैठ के सुने जानवरों की आवाज़ें हिन हिनान दी बंदियां दी गल्लां दी आवाज़ां ने इन लगता इतने कोई बहुत बड़ा काफिला शगिरदा उठ जा पता कर अद्धी रात ही शगिर तुरै अगे शमादान रोशन है जंगल च मंगल है रोशनियां ने घोड़े बजे ने खेमे लगे हैरान हो कोई बहुत बड़ा बादशाह है अगे तुरै तो पहली चेक पोस्ट हिरवी चेक पोस्ट मेरे इमाम का एक नौकर है जिसका नाम अबसलत हिरवी इमाम दे खेमे दे बार पारा दे रहे अबू सल्लत इन ही आई जिमें अली अलैहि सलाम दे सहाबी सलमान अबू ज़रा मेरे अठवें इमाम दा चहीता इम्तिहान शुदा मोमन अगे खलोते नंगी तलवार लैके हैंड साहब खलो भाई कौन है तू उस सके जी मैं डाकू शाकू नहीं ऐसे ही मुसाफिर हाँ इतने नाल साडा भी पड़ा हो पता करना है कोई बहुत बड़ा बादशाह है उस सकिया तारफ करा सकते हो मोमन नू विथ लगे अपने इमाम दी तारफ दी ये कौन बादशाह ने अब असलत ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुल्के विलायत दा अठवां वाली थोड़े बोलियो भाई थोड़े बोलियो मेरे नाल चरखे इमामत दा अठवां चंद आल नबी औलाद अली फरजंदे जहरा दस्तारे रिसालत दा वारस अपने दौर दा हुज्जतुल्लाह अल्लाहु अकबर अपने दौर दा हुज्जतुल्लाह नाम अली ए लकब रजा है जहरा दा बेटा है अपने दौर दा इमाम है दस्तारे विलायत दा वारिस है मदीनी आ रहे निशापुर जा रहे उस आखे जी ठीक है गल सुन के वापस शगिर्द गया दारिये दे खेमे जाके आदे जी उस ते लंबा चौड़ा तारफ कराया त्रै काम दियां गल्लां मैं पका के लाया ये है भी मदीने का है भी सैयद है भी औलाद रसूल वो जिदे नाल मुनाजरा कर जा रहे हो ये दारिया उठा किताबा शागिरदा उस चलो ये मुनाजरा करिए अध रात अगे अध रात पिछे फिर हिरवी चेक पोस्ट से वड्डियां दे नौकर वड्डे ही होंगे हाँ भाई उस आख्या जी थोड़े बादशाह मिलना अब असल इंजे मूँह चाह के तू मिल लेना अपॉइंटमेंट ली इमाम तो इजाजत नहीं ली मेरे बादशाह जे तस्बीह हो तहलील तौहीद च मशगूल ने छपड़न गए नमाज फजर उस दे बाद मैं बारगाह इमामत दरखास्त करांगा अगर जहरा दे बेटे कबूल किया तो फिर तू ही किवें जा सकना इधर या हैरान हो कहती जी ये हैं मदीने दे उस सके मदीने दे जहरा दे बेटे हाँ रसूल दी आल च ने हाँ उस सके फिर दसा मैंने गलत दसे उसने दसे चौबीस घंटे जो जेड़े वेले जाओ उस सवाली ते बुआ बंद नहीं कर दे जे थकावट नहीं आगाज़े मजलसे दाद उतनी चाहिए जितनी मेरी मेहनत है मैंने सिकर दी कसम है गल मुकी है खेमे इमाम चो मेरे अठवें बादशाह बोल के दिन अब असलत आवन दे मैं दे इंतजार है चा तुहाडे हाथ सलाम तुहाडे हाथ सलाम आवाज थोड़ा करें आवाज करें इमाम की इजाजत हूँ प्रोटोकॉल नाल ओही नौकर लैके जा रहे आओ जी आओ मेरे इमाम इजाजत दे इन्नमा युरीदुल्लाह पढ़ के आए तत्हीर तलावत करके दरूद दे बाद खैमे इमाम दा पर्दा हटाए इस नौकर दारियन वाले आओ जी इस दहलीज
खैमे इसमत के अंदर पहला कदम रखा, वजहुल्ला नमाज चेहरे ते निगाह पाई, शान इमामत रोबो दबदबा उत्थे ही बैठ गया, अगला कदम नहीं चाह सकिया। जिमें उस्ताद के सामने शगिर्द बैंदे, जिमें मालक के सामने रईयत बनती, खुल के अजीम का मालक घराना। मेरे इमाम पहले पूछे भुखे ते खाना खवावा, तस्सें ते पानी, ज्यादा राह नहीं मैं ज्यादा राह दे, किसी मुश्किल ही चे मैं मुश्किल कुछ आधा बेटा आधा जी नहीं, मैं एक होर गरज लैके आ। फरमाइंदे ने गरज तेरी मैं दसा या तू दसना, मैं नहीं इजाजत दियो मैं दसदा। फरमाइंदे ने हाँ बोल, उस आखे जी अल्लाह है, मैंने वजूद तौहीद ते दलीलां चाहीदियां ने, मेरी पहली शर्त है कुरान की आयात चू मैं अल्लाह नहीं मनना, किताब की रवायत चू मैं खुदा नहीं मनना, मैं किताब अकल चू मनना चाहना, मैंने अकली दलील दियो, खुदा है मेरा अकल मजबूर हो जाए, मैं कुरान का मुनकर हाँ चूंकि खुदा का मुनकर हाँ, मैं किताब की रवायत नहीं मनागा, अकली दलील होवे मेरा अकल मजबूर होवे। कल्ले मुनास अला कदर अकूल हिम, मेरे मालक ने इसकी कैपेसिटी वेखी है, इसका ज़ेहन वेख्या है, इसका ज़र्फ कितना है। फरमाइंदे ठीक है मैं ते नकली दलील देना, अब असल्लत जी मौला। फरमाइंदे खाण पीन के समान कोई अंडा है, उसका क्या मौला है अंडा, समझते हो आवाज मेरी आ रही है, बहुत शुक्रिया जी है। फरमाइंदे ने अंडा लाया, मेरे इमाम दा नौकर अंडा लेके आया, फरमाइंदे ने दारिये दे हाथ रख दे, अब असलत अंडा रखे दारिये दे हाथ, वजूद तौहीद दी दलील दे रहा मेरा अठवां इमाम। फरमाइंदे ने हाँ वेख के की है, उस जी बेइज्जतुद्दीन मुर्ग दा अंडा, तुख्मे मुर्गे। फरमाइंदे ने गौर नाल वेख, उस अखे दी वेख्या किसे पासो रस्ता विंडो खिड़की दरवाजा ते नहीं, उस अखे जी एयर टाइट है, मेहरबान चौं पासो बंद, एक बंद कमरा है बंद किला है। फरमाइंदे ने माफी हा इस अंडे दे विच की है, उस अखे जी माउल लौनान दो रंग दा पानी, अब यजुन व अस्तरुन, एक पानी जर्द है एक सफेद है। फरमाइंदे ने दारिया तेरा अकल मंद है कि सफेदी ते हर रंग गालब है, चिट्टे कपड़े ते जेड़ा रंग डुलेगा उस रंग च रंगया जाएगा, चाहे डुल गई है कमीज ते उस कमीज का रंग चाहे की तरह हो जाएगा, सुरख रंग डुल गया वो कमीज सुरख हो जाएगी, स्या रंग आया स्या हो जाएगी, यानी सफेदी च हर रंग कबूल करन दी ताकत, यानी हर रंग उसते गालब। दारिया दे जी बिल्कुल सफेद उत्ते हर रंग अलग। इमाम फरमाइंदे ने कभी अंडा खा दे, उस आखे जी रोज खाना। फरमाइंदे ने कभी तोड़े अंडे दे दरमियान कोई पार्टीशन कोई पर्दा कोई दीवार ते नहीं, उस आखे जी अंदर कोई पार्टीशन नहीं कोई दीवार नहीं कोई पर्दा नहीं। फरमाइंदे ने इस बंद कमरे के अंदर दो पानी सफेद और जर्द, तू आप सफेद उत्ते हर रंग अलग, ये बंद कमरे के अंदर दो पानी कट्ठे ने, ये जदन तोड़ो सफेदी अलहद आँदी जर्दी अलहद आँदी। नहीं मेरी तवक्को तू थोड़ा बोल, बंद कमरे के अंदर दो रंग का पानी, मेहरबानी मेहरबानी, दो पानी एक कमरे च रह रहे, इस सफेदी उत्ते जर्दी गालब क्यों नहीं आऊँ, तोड़ो जर्दी अलहदा निकलती है सफेदी अलहदा, सिर फड़ के आता जी ए गल अभी तक मैंने किसी दसी नहीं। फरमाइंदे ने आज पता लगी ते तेरे कमेंट्स की ने, तेरा जेहन की याद है, उस आखे जी मैं हैरान होया वैसे यह गल सुन के, कोई तो है जेड़ा जर्दी नू सफेदी ते गालब नहीं होने देना। फरमाइंदे ने जेड़ा कोई है ना वो अल्लाह है, उच्चा बोलो हाथ बोलन सारे हैदरी, वो जेड़ा कोई तेरे से नहीं चाहन उस ताकत का नाम खुदा। हो सके जी मैं
पर ये पूरी तसल्ली नहीं, ये मैं पता पे लगता है कोई है लेकिन अजय मैं कलमा नहीं पढ़ना चाहता। इमाम फरमाते हैं कि तेन पढ़ाना भी नहीं। साड़ी फिका च पहले तसल्ली करी दी है फिर कलमा पढ़ी, पहले अपने शकूक को शुबहात दूर कर ले, मेरे को सवालात कर ले, जब तक जेन मुतमैन नहीं कलमा नहीं पढ़ना। वो सके जी क्यों, खुदा करे कोई जुमला समझे। इमाम फरमाते ने पहले पूछ के फिर कलमा पढ़ी दे, पढ़ के नहीं पूछीदा हूँ कितने जायज है कितने नाजायज। मेहरबानी भाई, मेहरबानी भाई, मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। एक यूनिवर्सिटी इमाम हुसैन की मोबाइल यूनिवर्सिटी इतने असं दाखिल हो, माँ ने झोली च लिया के सन इतने दाखिल करा दिया। हुसैन बादशाह की मजलिस शियत का पहला दरस आई अली वलीउल्लाह। जिमें बच्चा स्कूल जाए तो पहला सबक अलफ नार बे बकरी होंगे, पी एच डी करके तो फिर बच्चा आके पूछे जी अलफ नाल की बन गया, बे नाल की बन गया। वो फिर वालदैन बड़ी खुशी होगी ना, साडा पुत्र पी एच डी करके पहला सबक तो भूल गया। हक ही बनता ही, हक ही बनता ही, इस यूनिवर्सिटी दाखिल होया तेरा पहला सबक अली वली लाए, चिट्टियां दाड़ियां हो गई ने हुसैन की यूनिवर्सिटी दाखिल होया। आज तक कि पी एच डी हो जानी चाहिए है, क्या फायदा तेरा इस यूनिवर्सिटी आवन का। अज फिर चिट्टी दाड़ी होके पहला सबक भूल गए, अज फिर क्या पूछना है कितने जायज है कितने ना जायज है, फायदा क्या है तेरा अली वली। और तुझे अली से मोहब्बत नहीं ना कर सकते, तेरा बदन ही नहीं जैसा तेरी नमाज। मेहरबानी फरमाया जो कलमा ना पढ़ी। उस अखे जी तुसी कितने जा रहे हो, इमाम फरमाए नेशापुर। उस अखे जी मैं तुहाडे लई चलिया, मैं फिर मदीने नहीं जाना चाहता, मैं तुहाडे नाल रहना चाहता। फरमाए ठीक है। उस अखे जी बंदे चार पांच मेरे नाल होर भी ने, लंगर चंगा लग जाएगा। इमाम फरमाते ने मेरा लंगर जारी हो सारी है, जेड़ा खाए रजा का नहीं मुकदा। इमाम दे नाल ने शक यार ये सफर कर रहे हैं, इमाम को सवालात कर रहे हैं, ऐ किवें ऐ किवें मुख्तलि सवालात में। मेरे इमाम का जरा लकब है ना आलम आल मोहम्मद, इसकी एक वजह है कि सब तो ज्यादा मुनाजरे मेरे इमाम दे, इलमी अदिल्ला मेरे इमाम दी। सवालात करदा करदा नेशापुर दोपहर का वक्त हो गया, अरब का सहरा हिदत तो शिद्दत आफ्ताब पूरे अपने चौबन पर गर्मी है। इमाम फरमाते हैं गर्मी है भाई, वो सामने दरख्त बरगद का बोड़ की आ दो तुम बोड़ बोड़ का दरख्त आओ उदे तले सारा काफिला आराम ही करो लंगर भी करो। लंगर कर बैठे इमाम फरमाते हैं कि चित लेट जाओ कैलूला करो। दोपहर का खाना खा के इमाम फरमाते हैं आखिरी लुकमा तेरे मुँह च होवे तो लेट जा, दस पंद्रह मिनट रेस्ट कर, पैर लम्बे करके लेट के सज्जा पैर खब्बे उत्ते रख, तिब्बी फायद ने इससे ज्यादा। रात का खाना आखिरी लुकमा मुँह च होवे तो चल पो चहल कदमी चाली कदम चल। खाना खा बैठे ने इमाम फरमाते हैं सारे लेट जो भाई दस पंद्रह मिनट, सारा लश्कर लेट गया इमाम के हुक्म से, इमाम के पैरों के पास दारिया भी लेट गया। ये सैन करके बोर्ड का दरख्त देखा, बहुत बड़ा दरख्त है, शाखा ने बहुत बड़े बड़े पत्ते ने, बड़ा साया नाल फल लग गया छोटो छोटो की अदे हो बोर्ड उत्ते जी चीज लगती छोटी थोड़े तो मेरे हल बोर्ड है ही कोई उसे फल नूं क्या दियो गोला। मेरे पंजाब विच मेरे गुजरात विच नूं गोल आ दे तुहाडे लई पता नहीं की आ दे छोटे छोटे फल। मैनूं इंज लगदा है मैं लंदन विच पे पढ़ना। अच्छा चलो कोई फल है छोटा जिहा बोर्ड दे दरख्त उत्ते छोटा जिहा फल लगे
इदारिया वेख के लेट भी रहा है वेख भी रहा पासा परता है तो सामने बल नजर आई ओद एडा वड्डा हनवाणा लगे हनवाणा जानते हो जेड़ा सुबह नाश्ते चाय नाल खाई दा मैं हैरान हो रहा मैंने इंज लगता है मैं अमेरिका पढ़ रहा भाई तरबूज हनवाणा पखिरी में गाज लगता करंट लगा सुट के बैठा फिर वेख्या वल छोटी हनवाणा वड्डा दरख्त बहुत वड्डा फल छोटा अखा मलदा उठिया इमाम दे कदमैन ते हथ रख के मौला जाग दे ओ इमाम फरमाते असी नहीं सौंदे वबे जुम नहीं रोजे कलवरा वबे वजूद ही सब ततिल रजो बसमा साढ़े जागण नाल ही ते कायनात दा निजाम चल रहा अगर हुज्जत खुदा सौंजे ते अल्लाह दा कायनात असी नहीं सौंदे उस अगे जे जाग दे ओ अल्लाह है ये ठीक आदल शादल को नहीं जे तुहाडी मोहब्बत इतना पढ़िया वल्ला मैं उठदिया नहीं सोचा मैं इतना पढ़ा आदल है ये कोई नहीं अल्लाह है ये मैंने समझ आ रही एक ताकत एक पावर और जो तुम आदे ना आदल है आदल शादल को नहीं जे इमाम फरमे ना उस बिलो कि हो सके जी ये केड़ा आदल है हिस्सा बेकदरे जुस्सा लद होंदा कद ते ओ वेखो वल एडी सारी वल है सुभान अल्लाह अदल केड़ा एडा हनवाणा ला दिता दरख्त एडा वड्डा बना के फल एडा ला दिता ये केड़ी अदालत इमाम मुस्कुराए ने मुस्कुराते लेटे लेटे फरजंदे जहरा दरख्त अल वेखे कोई परिंदा बैठा ही दरख्त ते इमाम दी रैयत च हर जी रूह है मेरे अठवें इमाम उस परिंदे ने वेखे निगाह इमामत नाल सिर्फ इरादा कीता है वह परिंदा उड़िया है उस टाणी त्या बैठा है जिथे थले दारिया बह के पैदा है सही आदल शादल कोई नहीं उस परिंदे छोटा जहा फल तोड़िया बोड़ का अजे जमैटरी का वजूद भी नहीं अजे जाविए का किसी ने पता भी नहीं ऐन जाविए रख के वह छोटा जहा फल तोड़ के सटिया उत्तू दरखतू दारिए के नक्ते लगे उठता भी आया है इमाम के कदम से हाथ रख कह दे जी मैन पक हो गया है भी ते आदल भी मैन कलमा पढ़ाओ ये लग सके कलमा पढ़ाओ अब असल दौड़ के आता कितों लगे मेरे इमाम तीन दलील दे कलमा नहीं पढ़िया छोटा जहा फल लगे ते कलमा हो सके तेरे इमाम के समझा को सदके शुक्र अज हनवाणा उठे आए मैं सदके हाँ मैं सदके हाँ सके अगर मेरे नाक सकल के मुताबिक हनवाणा होंगे बोड़ ना तो जिन्हें वो छोटा फल टुटे जे हनवाणा टुट पैना ये आए ही खुदा मनवाण उस खुदा मनवादे मनवादे इन्होंने पुत्र भी रुल गए इन्होंने उस दीन की हिफाजत कानून इलाही की हिफाजत करते करते इन्होंने पुत्र भी रुल गए इन दिन दिनों भी रुल खुदा नु तो बंदे मार नहीं सकते खुदा दा वैर भी फिर आले मुहम्मद को ले आ गया अल्लाह अकबर कितना मारिया ने इतना मारिया ने कबर नाल कबर ही नहीं रही अज इसकी शहादत गरीब गरीब उन्होंने आदि ने जरा वतन तो दूर हो बहन जंगल अल्लाह मेरे सतवें इमाम की एक सतरी औलादा ने दुनिया के किसी कोने पर किसी बहन दे राह की पक्की कबर नहीं उससे बुग्ज मुसा असं इमाम हुसैन के छोटे छोटे जाके रहा असि परदेस आके जल्द तुम साड़ी इज्जत करते हो कसम बखुदा सफर की थकावट मुक जाती मैं सुबह फजर पढ़ के लाहौर तो निकलिया कोई रस्ते स्टाप नहीं किया एडा सोहना मिले हो बखुदा मेरी थकावट उतर गई अम्मा हुसैन दी तुहानू औरत आ मादरे शबीर मेरी कौम ते रहम फरमाए सन माणे तुहाडे ते
अल्लाह ना करे परदेस हाँ मेरे ते कोई औखी बन जाए, मैं ते अलम वाले घर वेखना है, मैंने तो मान ही टोले थे बंदे कोई मैं मार रहे हो खुदा ना खास्ता मेरा किसी गिरबान पकड़िया हो मैंने जमीन ते गिरा दे तो मैं परदेस किसी ने बुलाना है मैं ते खुशिया तलाश करांगा कोई अलम वाला घर आवे उसनू मैं दसा मैं हुसैन दा जाकिर हाँ वो तो मैंने पहचान कर गया मैं हुसैन दा छोटा जा जाकिर हाँ तो मैंने शिया ते मान मेरा सुनी भाई लिया कुरान में सर ते रख देना रसूल अल्लाह दी धी आई मुसलमाना दे बूए के खलो के आदि जिदा कलमा पढ़ दे हो दे धी आ जादा दे ओ मैं हुसैन दा जाकिर हाँ मैं तेरे ते मान ते जिदा नाम नहीं मोहम्मद आई आफरीन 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 मुसलमाना दे बूए के खलो के आदि जिदा कलमा पढ़ दे दे ना ते एक चादर दे दे मैं तोड़े मोहम्मद नबी दी बेटी उन्ना मुसलमान नहीं मार देता है हिंदुआ नहीं मारिया सिखा नहीं मारिया कुछ हाजियों ने मिलके काबा गिरा दिया कितना मारिया ने पौने दो साल बाद मदीने आई सक्का भिरा नहीं पहचान गया मुहम्मद हनफिया बारह बीबिया का दो दो बारी चेहरा वेख्या अपने चेहरे ते मौत दी जर्दी छा गई अखीर करीब आई हनफिया गिर जाते डिगते डिगते खेमे की तनाव का सहारा लेके खड़े होते फरमे दिन फिजा दस ना इन्हें चुहाउन की मां कि रो रो क्या दी वीर जैनब मैं मोहम्मद की मां मेरे बारे में फरमे दिन मेरा सलाम उन्होंने चेहरिया से जिन्हों की रंगत मौसम की शिद्दत बदला अल्लाह किसी की मां बैठी किसी की बहन बैठी किसी की धी बैठी साढ़िया इज्जत ने बाजार जाना हो सत्त बारी सोची दिन लैके जाइए जाना हुसैन की मजलस से आप आखी दे टुरो निभदी नहीं शब्बीर का शुक्रिया माफ अमीरां दियां धीआं दे अपने मिजाज होंदे ने गरीबां दियां धीआं दे अपने मिजाज होंदे जे जमदियां प्यो दी पराडो वेखीए कमर्शियल गड्डी कदी सफर नहीं कीता कदी धुप बर्दाश्त नहीं होई उसनू प्यो कदी धुप्पे टुरन नहीं दिता उस बेटी दा होर मिजाज ते जिहड़ी सड़कां ते मजदूरी कर रही है रोड़ी पा रही है वह भी तो किसी की धी है लेकिन उहदा मिजाज होर वो छे छे घंटे रोड उत्ते मजदूरी कर रही है उसकी तबीयत नहीं खराब होगी अमीर की धी एक दिन बाहर टुरे उसकी तबीयत खराब हो जाएगी क्यों उसका मिजाज हो रहा अमीर की धी की मैं नहीं गल करता कै माल्या लिया गरीब तो गरीब की धी हो रोजाना तो लिबास नहीं बदल सकती उसका प्यो मजदूर है उसका भाई रेहड़ी लगता है अमीरों दियाँ धियाँ तो एक दिन ही दो दो बार लिबास बदलने गरीब की धी तो रोज नहीं बदले उन्हें तो कमाना है तो घर जाके चूल्हा जलना कौन समझेगा इबादत हो जाएगी मेरा सुन्नी भाई गरीब तो गरीब की भी धी होवे पंजवें सत्तवें दिन तो लिबास बदल दिए उठ लिया कुरान तू मुसलमान है मैं सैयद हां मैं सर ते रख देना बहन अठारह भेरावां दी आई आ धी अमीरुल मोमिनीन पियो दी आई पौने दो साल बाद मदीने आई है आम दी मां दे ओ कपड़े आन दे उठाई दे मरहबा मरहबा भाई तेरी हाय कितनी गरीब हो गई बेटी अमीर की आलिया के एक लिबास में दो साल विरान नहीं पहचाने अठाई रजब दी डीगर मेरी सहन तुरी है दो धियां घर छोड़ गई है तुरंत पहले मेरी सहन धियां बकरियां लै गई बेटा तुहाडे मामियां दा मिशन है मैं जा रही हूं तुहाडे मामियां दी मामा दा अपना तदब्बर है तुहाडे बाबे नाल नहीं लै जा रहे बीमार ने तुहाडे बाबा बेटा बाबा की बहुत खिदमत करना वड्डी बेटी का नाम खदीजा है खदीजा जी मां फरमे तू चोखा ख्याल करना ए बेटे जितने खजाने दौलतां दे असीं भरे ने ना अपनी जात वास्ते नहीं
या दीने खुदा दे वास्ते ने या मखलूक खुदा वास्ते। मेरा बेटा प्यो दादियों साढ़े दरवाजे ते मंगन वाले सवाल ही आंदे, किसे सवाली नूं खाली नहीं लुटा, किसे मंगन वाले नूं देर ना होवे। बेटा मंगन वाले दी इज्जत है, बहुत औखा होके मंगदा है, सवाली अपनी इज्जत हथेली ते रख के अगे कर दे। बेटा असी सैयदां, असी बिन मंगे देण वाले आ, कोई मंगन आवे उसनूं देर नहीं करनी। अम्मा ठीक है, मां समझा के चली गई, ये बेटियां फिर खैरात कर दी। कोई मंगन वाली आई है ना तो वड्डी धी को शायद दीती है, निकिन पता लगे। एक बार खलो, मैं मामियां दा सदका होर लाया, अजे खलो जा, मैं अम्मा दा सदका भी लाया। यानी ऐसा भी होया है कि मंगन वाले दा दामन छोटा होंदा ही खैरात ज्यादा हो जाती है। पौने दो साल बाद आलिया घर आई, सके बेरा ना पहचाने, अपने आप नूं आदी अज धीआं दे सामने बवां वेखण, धीआं पहचान दी। तो फिर तुरदी तुरदी अली दी धी अपने वेड़े आ गई। ओ घर जिथे फरिश्ते चकियां पीण दा इंतजार कर रहे, जिथे अरशी मखलूक अपनी नौकरियां दा इंतजार कर रहे। अज हूद आलम है, जंदरे लगे ने, सुनसान हवेली, एक एक बिराद अबूआ बंद वेदी आई, रोंदी आई, पता नहीं कोई कितना माण आई अली दी धी नूं अब्बास बिराद। गाजी का बुआ बंद वेख्या, कायम आलिया लिया, खलो न सगी, बांधी बांधी मिट्टी ते बह गई, हालत हो गई, कंड हो गई, अपने घर वाल मुंह हो गया, बिरावां दे घर जिथे बैठी है इसे दरवाजे कंड पिछे मेरी सहन दियां दो विधियां जोहरैन दे बाद कुरान पियां पढ़ दियां, बच्चियां नहीं पता बार अम्मा दी। मेरी सहन जिसले अब्बास बेरा दा बंद बुआ वेख्या, वैन वासी चना रहा, उच्चा वैन करके आदि, कितने टुर गए वो बहन दे पारे दे वाला रहे। अब्बास एक बारी आके वे एक कड़े वेड़ियां तो कड़ी बहन उजर के आ गए। शिया सुनिया दी हर शे भूल दी, मां दा लहजा नहीं भूल दी, मेरी सैन लवैन बुलंद होया, बच्चियां दे हत्था तो कुरान तड़प गया, वड्डी निक्की ना दिए बंद कर कुरान, इन लग रहे जिवे अम्मा जैना पार। कोई ज्यादा नहीं पढ़ना, तेरे हाय नाल मेरी इबादत हो जे, मैं मिंबर छोड़ लगा। उठियां धीआं कुरान बंद करके रखिया, के दरवाजा खोलिया, सामने दरवाजे ते वेखिया, कोई ज़ईफ है, खस्ता हाल, फकीराना लिबास, इतना लिबास पुराना हो चुका है, मैला काला हो चुका है, मिट्टियां ते धूड़ा पईआं होईआं ने, मिट्टियां ते बैठीए बच्चियां वेखे, बीबी कोई गल्लां पई कर दी आई, कन लाए हौले हौले पईआ दी आई, नहीं भुलदा तेरा घोड़े लुला। पहले तो दोवे दियां गल्लां सुनदियां रहियां, लहजा अम्मा लै ज़ेनी छिनाईया साडी मां, कायम आलिया लिया, तुसीं जाणदे हो बच्चियां नूं पाका ई जिस मां नाल, इक मामा वे नहीं मिलदियां साडी अम्मा नाल, नौ मामे गए। लहजा बेन ही माल, अखीर निक्की दरवाजे खलोती रही, वड्डी तुरदी तुरदी कोल आ गई, इस वड्डा इशारा मसैन दा मैं के करना। पौने दो साल दे बाद सकी दी मां पिया दी आई, ज़ईफा अरबी बुरका तो वेख्या वे, अरबी बुरके तो चेहरा नजर नहीं आ, जदन भी आखे ने ज़ईफा, पर मैं जी करा इत्थे मिट्टी ते बाणा मनाए, किस दी साडी अम्मा दी, अम्मा किथे जे, पर मैं मामिया नाल इराक तुर गई है, तुरदी वारी आ गई है, सवाली नूं ज्यादा देर नहीं बहाण, खड्डा साहब हर क्या दिए बेटा, मोहब्बत उम्मत मसाइब दी मदीने क्यों आयो, फरमाया मोहम्मद मुस्तफा नबी दा सलाम करना, सलाम कीता है मेरा दिल कीता है, मैं ओ वेड़े वेखां जिथे नबी दीआं धीआं वसदीआं रहीआं, मैं औलादे मोहम्मद दे घरां दी ज़ियारत करण आई आं, बच्चिया दी ज़ईफा तू देर नाल आई है, ज़ियारत करनी है या उदणा में आ, जदण अम्मा ज़ैनब वसदी आई, ज़ईफा तन के दसीए जदण अम्मा वसदी आई, फरिश्ते सजियां चक्कियां पीण दा इंतज़ार, मरहबा मरहबा, तुरलाई यार तुरलाई अली दीआं धीआं।
फरमाया अजम्मा टुर गई है साढ़े घर ज्यारत के काबल ना रह गए साढ़े नाने की जबार हो आओ आओ साढ़े घर आओ सोने कलीन देनिया ठंडे पानी देनी पर मैं बेटा मेरी मजबूरी है यारा मुहर्रम दे बाद मैं ठंडे पानी पीने छोड़ दिता मैं कीने कलीना ते बवा मैं भेरावा दिया लाशां धुप्पा दे वेखा पर मैं तुहाडी मेहरबानी दुखी लगदे हो बाणे ते साडे घर जाणे ते तुर जो साडे बाबा भी नाराज हो मस्जिद ज़ोहरैन पढ़न गए ने आ के उन्हां तुहानु कुछ नहीं आखणा साडे नाल गुस्से होणे पर मैं जाणा तुहाडा बाबा जाणा मेरा पुत्र मेना उठाओ बचिया इतने बैठे क्यों हो मुगई मेरी मजलिस सादी दो वजह ने मेरिया बहन दी एक ते मैं थकी बड़ी हूँ मेरा पुत्र बड़ी मुद्दत दे बाद अज पहली बारी मैं अपनी मर्जी नाल बैठी हूँ कसम चवा लो जदर मैं उजड़ी आई ना नौ घंटे ना मैं किसी मर्जी नाल खलोण दिता है ना मर्जी नाल बहन एक मेरा दिल है मेरा एक सही कड्डा नाले जिथे बैठी हाँ ऐसे घर के अंदर कोई बच्चा कुरान की तलावत करवाई सोना बह गई मैं सोना बह गई बच्चिया दी असी पढ़े किस किस समय मैं ते मेरी छोटी बहन कुरान पढ़े छोटी की थी फिर मैं थोड़ी कंड पीछे दरवाजे खलोती फिर मैं ऐडे सोने ले जे कुरान दे कितू पकाए दे पर मैं ज़ईफ़ा दसन ते दिल लाइए लै जा साडा नहीं है साडी अम्मा आलिया दा लहजा अजे साडे कोलों सुनी साडी अम्मा कोलों नहीं सुनिया ज़ईफ़ा सन नबी दी कसम है फजर दा वेला हुंदा ई अम्मा कुरान पढ़दी आई साडा नाना छुप छुप के अम्मा दा कुरान सतूना दे ओले लै के साडा नाना मरहबा क्या बात है यार तुसीं क्या शक्लों दे मसाए थोड़ा आवाज देना थोड़ा आवाज देना पर मैं बेटा तुसी नहीं सोना पढ़ दिया उठो मैं कुरान सुनाओ बच्ची अजे नहीं उठी कोशिश कर दी मैं कसी किसी तरीके चेहरा वेखा ले जा साली अम्माल जद नहीं उठी मेरी सैदा दी है तुसी सैयदा दिया हो जी फरमाए मैं तो सुने सैयद किसी ने खाली नहीं टोड़ मेरा पुत्र मैं कुछ औखे दिन ते मदीने नहीं रहना मेरा वक्त शाम है मैं टोड़ जाऊंगा के याद कर सा शाम जाके मैंने सैदा खाली तोर दिता पता नहीं कितने दर्दा दे नाल आलिया ने नफी की है बच्ची उखलो पी वड्डी दा हाथ पकड़ के आ दिए टोरे कुरान सुनाइए अर्शा दी सजा दी मिटिया ते बैठी रही बच्चिया आके कुरान खोले खोले दुआ ने पढ़न दुआ तो नहीं होया वड्डी पढ़ती रही है निकी दियां अखां वसदियां रही है कुरान दे बारे पुछते रहे ने पाइया ता पढ़ के वड्डी निकी ना दिए तू ही पढ़ा दिए तू वड्डी ने तेरा हौसला वधे तू पढ़ मेरे को नहीं पढ़ी ना के बड़ी या दिए तो ज़ईफ़ा को मिटिया ते बैठी रही है मैं खलो के वे दी रही हां उदे सारी चूर रात पई बहली आई है इन लगदा है जिने उदे छुड़ावे नाला कोई लाई है उदे बाला चूफो मरहबा तेरिया दी हंद पर दे तेरिया बहना दी इस तरह अल्लाह तेरिया बेटिया दे नसीब चंगे करे इन लगता है जिन्होंने छुड़ावे नाला कोई ना मैं बाबा जी लख लख वारी आखा तो वड्डी है तो नहीं देखिया मैं वेखे तू बैठी गई है मैं खलोती रही हूँ तेरी कसम है तू गल्ला कर दी रही है मैं बस सर वे दी रही हूँ इन लगता है ताजा जख्म ने हुण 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 दिसे मारे उदे छुड़ावे नाला कोई ना मेरा दिल ने कुरान बंद कर मेरे को नहीं पढ़ी उन्हें जाके पूछिए उन्हें किस मारे है तू पता नहीं गौर कीता नहीं कीता जदन बोल दी इन लगदा है जिवे अम्मा आलिया बोले आओदे नाल गल्ला करिए दो बच्चियां तुर पईयां उदो अब्दुल्ला बिन जाफर तैयार मस्जिद च वापस आ गए वड्डा दरवाजा ही उस दरवाजे च दाखिल होए 40 घरां दी सांझी हवेली आई उस वेले च टुरदे टुरदे अपने दरवाजे दे सामने कोई हस्ता हाल बीबी कोई फकीराना लिबास कोई पुराने कपड़े वाली मजदूर भी माफ करना सादात माफ करना सैयदा दियां माफ करना अब्दुल्ला नु पाक हो गया ही कोई मंगण वाली कहे माले आले आए दरवाजे ते अक्सर सवालन मंगण आउंदियां कुरान दे मैं कसम है अजनबी ते गैर मारम समझ के सवालन समझ के अब्दुल्ला चुप करके मुंह भरा करके कोलो गुजर गए चुप करके बोल दिया है और सले आसमान
ਕੇ ਜਾਏ ਦੋਵੇਂ ਦੁਨੀਆਂ ਮੈਂ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਦਹੀਆਂ ਦੇ ਨਸੀ ਬੱਚੇ ਹੋ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਦਹੀਆਂ ਇੰਜ ਰੌਣ ਵਾਲਿਆ ਸ਼ਾਲਾ ਤੇਰੀਆਂ ਦਹੀਆਂ ਦੇ ਬਾਪ ਬੱਚੇ ਹੋ ਅਬਦੁੱਲਾ ਅੰਦਰ ਗਏ ਗਏ ਦੋਵੇਂ ਧੀਆਂ ਪਈਆਂ ਰੋਂਦੀਆਂ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਭੁੱਲ ਗਈਆਂ ਮਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਬਾਬਾ ਕਿਹੜੀ ਫਰਮਾ ਉਹ ਆ ਗਈ ਆਈ ਕਿਸੇ ਸਵਾਲੇ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਰ ਨਹੀਂ ਬਾ ਕਿਤਨੀ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ ਆਈ ਕੋਈ ਮੰਗਣ ਵਾਲੀ ਬੈਠੀ ਅਧੀਰ ਨਹੀਂ ਬਾਬਾ ਉਹ ਮੰਗਣ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਹੈ ਬਾਬਾ ਸੀ ਬੜਾ ਪੁੱਛਿਆ ਮੰਗਦੀ ਨਹੀਂ ਆਦੀ ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਲੈਣਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਦਿਨ ਬਾਜ਼ੀ ਉਹ ਸ਼ਰੀਫ ਉੱਜੜ ਦਿਨ ਜਿਹਨਾਂ ਮੰਗਣ ਦਾ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਆ ਅਸੀਂ ਸੈਯਦਾ ਮਿਲ ਮੰਗੇ ਤਾਂ ਕਰਨੇ ਆ ਨਿੱਕੀ ਦੀਆ ਦੀ ਬਾਬਾ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛੋ ਸ਼ੇਰ ਸਨ ਬੱਚੇ ਸਮਝ ਕੇ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦੀ ਨਾਲੇ ਬਾਬਾ ਜਦੋਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੀ ਬਲੈ ਜਾ ਸਾਡੀ ਅੰਮਾ ਨਾਲ ਮਿਲ ਬਾਬਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਾਂ ਹੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉਸ ਨਾਲ ਬੋਲ ਪਰ ਮੈਂ ਬੇਟਾ ਸੀ ਸੈਯਦਾ ਗੈਰ ਮਹਰਮਾ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਬਾਬਾ ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਕੰਡ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਖਲੋ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰੋ ਇਸ ਬਲੈ ਜਾ ਸੁਣੀ ਅਬਦੁੱਲਾ ਗਏ ਜ਼ਈਫਾ ਮਿੱਠੀਆਂ ਤੇ ਬੈਠੀ ਆਈ ਜੀ ਕਰਾਂ ਪਰ ਮੈਂ ਬੱਚੀਆਂ ਦੀ ਮਾਂ ਦਾ ਹਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਪਰ ਮੈਂ ਮੰਗਣ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਮੈਂ ਵੀ ਕਿਸੇ ਗਰੀਬ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸ਼ਹਿਰ ਸੈਯਦ ਉਹ ਤਜਾਰ ਦਾ ਮੈਂ ਪੁੱਤਰ ਹਾਂ ਮੰਗ ਮੈਂ ਦੇਵਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਸੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਨਹੀਂ ਲੋੜ ਪਰ ਮੈਂ ਇਹ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਜਿੱਥੋਂ ਮੰਗਣਾ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਸਾਡੇ ਬੂਆ ਮੰਗਣਾ ਐਬ ਨਹੀਂ ਜੁੱਤੇ ਮੂੰਹ ਨਾ ਤੁਆਮਾ ਅਲਾ ਹੁਬੇ ਹੀ ਮਿਸਕੀਨਮ ਵਯਤੀਮਮ ਵਾਸੀਰਾ ਇਹੋ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਜਿੱਥੋਂ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਮੰਗਦੇ ਮੰਗ ਮੈਂ ਸੈਯਦਾ ਮੈਂ ਹੁਕਮ ਪਿਆ ਦੇਣਾ ਜਿਹੜੇ ਫਿਕੇ ਜਾ ਫਰੀ ਨਾਲ ਤੱਲਕ ਰੱਖਦੇ ਹੋ ਜਦੋਂ ਆਖੇ ਨਾ ਮੰਗ ਮੈਂ ਹੁਕਮ ਪਿਆ ਦੇਣਾ ਸ਼ਰਨ ਵਾਜਬ ਆਈ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਮੰਗੇ ਇਤਾਬ ਸ਼ੋਹਰ ਦੀ ਵਾਜਬ ਆਈ ਮੇਰੀ ਸੈਨਾ ਦੀ ਅੱਛਾ ਜੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਦੇਣ ਦਿਓ ਕੰਨ ਪਿੱਛੇ ਨਾ ਖਲੋਵੋ ਸਾਹਮਣੇ ਆਓ ਮੈਂ ਮੰਗਾ ਤੁਸੀਂ ਦਿਓ ਦੁਨੀਆਂ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਮੰਗਿਆ ਕੀ ਆਏ ਤੁਸੀਂ ਦਿੱਤਾ ਕੀ ਆ ਅਬਦੁੱਲਾ ਟੁਰਦੇ ਟੁਰਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਏ ਪਰ ਮੈਂ ਲੈ ਹੁਣ ਮੰਗ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਅਲੀ ਦੀਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਵਾਲੇ ਪਾਸੋਂ ਸਰ ਜਾ ਐਂ ਵੇਖੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਾਰੋ ਸਲੋਤਾ ਹੀ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦਾ ਮੇਰੀ ਸੈਨਾ ਦੀ ਉਹ ਪੁੱਤਰ ਜਾ ਫਿਰ ਤਿਆਰ ਦਾ ਕੁਝ ਦਿਨ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖ ਮੈਂ ਕੌਣ ਕਾਇਮ ਵਾਲੇ ਵਾਲੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਖਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਦਿਲ ਬੀਬੀ ਅੱਲਾ ਮਾਨਾ ਤਸੀ ਸੈਯਦਾ